दोस्तों, आप लोगों ने ये वीडियो ज़रूर देखा होगा कि पंजाब के लुधियाना के अंदर 103 साल का ट्रैक्टर मिला है, जो द लार्ज बुलडॉग 1921 का ये मॉडल है, जो जर्मनी के अंदर बना हुआ था। और ये वीडियो जब वायरल हुआ तब कैलिफोर्निया की एक कंपनी ने 1.25 करोड़ में ये ट्रैक्टर को ख़रीदा है। और ये ट्रैक्टर अब जाएगा कैलिफोर्निया के म्यूज़ियम में, रखा जाएगा इस ट्रैक्टर को। तो बात ये है कि कोई भी चीज़ पुरानी हो पर इसकी कीमत आज भी सोने से भी ज़्यादा है।